कोई भी व्यक्ति शांतिपूर्वक मार्च करने आया है, धरने पर बैठा है, तो उसको डंडे से क्यों मारे हो? डंडे से क्यों मारे हो ये बताओ। और अगर ये होगा तो जैसा मैंने कल कहा कि कल अभ्यर्थियों के साथ, छात्रों के साथ जब यहाँ से मार्च निकलेगी तो मैं भी उस मार्च में शामिल होऊंगा, सबसे आगे खड़ा रहूंगा। मैं देखना चाहता हूं कि सरकार में कितना दम है, सरकार कितने लोगों पर लाठी चलाती है, कल से आपको दिखेगा। नीतीश कुमार यहाँ के राजा नहीं हैं, राजा यहाँ की जनता है। नीतीश कुमार बंगले में बैठकर 4 अपने चाटुकार अफसरों के मदद से बिहार के बच्चों पर लाठी नहीं चलवा सकते हैं, और अगर लाठी चलवाएंगे तो उनकी कुर्सी कल आपको हिलती हुई नजर आएगी।